बेस जो होते हैं किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट करके क्या होता है हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। अगर हम क्या करते हैं बेस के तौर पर सोडियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं और इसको जिंक के साथ हम लोग क्या करते हैं रिएक्शन कराते हैं, तो जिंक सोडियम लिक्विड बनता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि बैठ में एक बेस लेते हैं, बेस के तौर पर सोडियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं और मेटल के तौर पे हम लोग जो है मार्केट में जो आसानी से मिलता है एल्यूमिनियम फॉइल, इसको लेकर के हम लोग रिएक्ट करते हैं, यानी कि मेटल हो जाएगा और एक बेस हो जाएगा। एक क्लास हम लोग देखते हैं कि हाइड्रोजन गैस बनता है कहीं करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं बीज को हम लोग एक जार में डालते हैं। क्योंकि ये सोडियम हाइड्रोक्साइड हमारे स्किन के लिए बहुत ही हार्मफुल होता है, इसलिए हम इसको जो है छुएंगे नहीं। इसको हम क्या करते हैं एक पीस को ले लेते हैं, पीस द्वारा हम लोग इसके अंदर डालेंगे। बहुत केयरफुली अगर हाथ पे लग गया तो हाथ को ये नुकसान पहुंचा सकता है। और ये भी जो मार्केट में आसानी से मिल सकता है, मिलता भी है। सोडियम हाइड्रोक्साइड है ये क्या करता है हवा के संपर्क में आने पर ही लिक्विड में बदलना शुरू हो जाता है। ओके, करते हैं कागज के थ्रू। इसमें चिपक गया, ये लिक्विड फॉर्म में बदलना शुरू हो गया है। और बेस जो होते हैं तो बड़े से बेस होते हैं थोड़ा सॉफ्टी टाइप होता है। अगर ये हाथ में लग जाए तो फ्लो गया तो थोड़ा गले में सॉफ्ट टाइप का फील होगा। अगर कोई चाहे तो इसको फील कर सकता है ना, इसे ओके कोई बात नहीं। अब इसमें क्या करता है एल्यूमिनियम फॉइल एम्बेडेड के तौर पर यूज करते हैं हम लोग। एल्यूमिनियम फॉइल हम लोग क्या करते हैं इसको ऐसे लेकर के थोड़ा सा ऐसे मोड़ करके इसमें कोई बात नहीं ताकि ऐसे करने से क्या होगा बुलडोजर में आसानी से जार नहीं है चला जाएगा। मेटल डालने के बाद हम क्या करेंगे इसको रिएक्ट कराने के लिए हम लोग इसमें वाटर ऐड करेंगे, क्योंकि बेस जो होता है पानी में जाने के बाद एक खोया चाय ये लेता है और रिएक्शन इसका शुरू होता है एक्टिव होता है। ओके, वाटर के तौर पे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं देखते हैं शुरू इसमें से बुलबुले निकले हैं शुरू हो गए। इसको इसका रिएक्शन थोड़ा तेज करने के लिए वो थोड़ा इसको ढाल देना है। रिएक्शन हो रहा है इसमें बुलबुले निकल रहे हैं। ओके, देख रहे हैं ना रिएक्शन हो रहा है, रिएक्शन चालू हो गया। तो इसको छू करके टच कर सकते हैं ना, टच करके इसको देख सकता है इसको तो काफी गरम है कैसा लग रहा है। आप इसको टच कीजिए, सब कोई टच कर लीजिए इसको, सबको टच करा देगा। पकड़ो, इसको भी टच करो। ओके, और व्हाट डू यू गेट व्हेन यू टच इट? इट्स वेरी हॉट ना। ओके ओके, हॉट ये कोई मतलब किसी और को मत समझना ऐसे ठीक है। ओके, अब क्या करते हैं इसमें जो हाइड्रोजन गैस निकल रहा है निकले
जो बन रहा है इसको हम एक बैलून में स्टोर करते हैं। बैलून देखिए जो भी हाइड्रोजन गैस इस बैलून में ओके, ये खुलना शुरू हो गया बैलून, यानी हाइड्रोजन गैस बन रहा है। और हाइड्रोजन गैस क्या होते हैं, हवा से भी भरती होती है। ओके, हाइड्रोजन गैस भी होता है हीलियम गैस। और जैसे कि ये देख सकते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड ये एयर से रिएक्ट करके क्या हो रहा है, लिक्विड फॉर्म में हो रहा है। अगर हाथ में लग गया तो स्किन को ये जला सकता है। देखो यहाँ थोड़ा सा निकल रहा है, स्किन कैसा होता है, इसलिए बहुत ही खतरनाक होता है, स्किन के लिए हार्मफुल होता है। और चूंकि इसमें हाइड्रोजन गैस स्टोर हो रहा है और ये भी काफी गर्म गैसें होती हैं। और जो मेले में देखते हैं अक्सर उड़ने वाले गुब्बारे होते हैं, एयर बैलून होते हैं, वो अक्सर मेले में मिल जाया करते हैं। लेकिन पूछने वाला क्या बताता है कि इसमें हीलियम गैस है, इसमें भी हाइड्रोजन मतलब हाइड्रोजन हो सकता है, जो कि काफी खतरनाक गैस होता है। अगर किसी बच्चे को हम लोग क्या करें, वो हाइड्रोजन वाला गैस वाला गुब्बारा दे दें और उस से क्या करें, किसी तंदूर वाले के पास चला जाए मेले में, तो तंदूरी रोटी सेकते हैं, गुलाबी होता है ना काम, उसके पास गया तो क्या संपर्क आग के संपर्क में जैसे ही आएगा ये क्या करेगा, ब्लास्ट कर देगा और जो बच्चा खुद तंदूरी बन जाएगा वही। ठीक है, ये जो रिएक्शन के अंदर से जो है गैस इसमें स्टोर हो रहा है। ओके, और ये क्या था, हाइड्रोजन गैस जलाने पे भी इसमें से पॉप साउंड निकलता है। अभी हम लोग चेक करेंगे पॉप साउंड कैसे मतलब इसको जलाने पे करता है। लेकिन हम लोग सिर्फ इतना ही समझे कि मतलब बुक में भी लिखा है कि पॉप साउंड करता है। और किसी से पूछा जाए तो बताएगा हाइड्रोजन गैस जलाने पे पॉप साउंड करता है, लेकिन क्यों करता है ये मतलब नहीं बता पाएगा। जैसे दिवाली में लोग जो ये पटाखे जलाते, सुतली बम जलाते हैं ना, अगर हम इसके साइड से वो निकाल दें, उसका सुतली निकाल दें, इसमें सिर्फ जो बारूद होता है वो लेकर के जलाएं तो क्या होगा, बस ऐसे मतलब लाइट निकलेगा अनार टाइप का। और तो लेकिन फिर हम उसको क्या करेंगे, वापस सुतली को उसमें से हम लोग राउंड करते उसको मतलब बांध दें, तब उसके बाद हम क्या करें, उस बारूद को जलाएंगे तो क्या करेगा वो जलाने मतलब जलाने के बाद उसको जलने के लिए स्पेस नहीं मिलेगा, तो क्या होगा वो फट जाएगा। फटने के बाद से क्या करता है कि उसमें से एनर्जी रिलीज होता है। एनर्जी रिलीज होगा तो वो आसपास की जो हवाएं एयर है उसको वाइब्रेट करता है, और वाइब्रेट करने के बाद क्या तो वो साउंड हमें सुनाई देता है। वैसे ही ये हाइड्रोजन गैस होता है, ये हाई कैलोरीफिक वैल्यू का होता है। जब इसको हम लोग जलाते हैं तो इतना तेजी से चलता है कि क्या करता है, आसपास की जो हवाएं एयर उनको वाइब्रेट करता है, जिसके कारण हमें वो पॉप साउंड सुनाई देता है। उसको भी हम चेक करके देखेंगे हाइड्रोजन गैस को जला करके पॉप साउंड कैसे आता है। गुब्बारे को में भी प्लस में हम लोग इसमें भी स्टोर करेंगे, इसमें भी चेक करेंगे। ओके, ये तो काफी गर्म हो गया, बहुत ज्यादा गर्म हो गया ये। और इसका कलर भी चेंज हो गया। कौन से कलर में दिख रहा है, ब्लैक कलर में दिख रहा है, हल्का ब्राउन या ब्लैक कह सकते हैं, दिख रहा है ब्लैक में। ये दोबारा पूरी तरह से भरा नहीं है हाइड्रोजन गैस से, तो क्या करता है थोड़ा सा इसमें हम लोग और मेटल इसमें डालते हैं और एल्यूमिनियम फॉइल डालते हैं, ताकि दोबारा पूरी तरह से भर जाए, दूसरा दोबारा भरेंगे। छोटा गुब्बारा है, थोड़ा बड़े गुब्बारे में ये भूल रहा है, हवे से भी हल्का है, भागो मुझसे भाग रहा है। देखिए हवे से भी हल्का होती है। तो मेले में जो गुब्बारा बेचा जाता है उसमें भी क्या होता है, हाइड्रोजन हो सकता है, लेकिन उसमें भी बोलते हैं हीलियम है, और ये काफी क्या होता है खतरनाक होता है। अभी देखो सोने में से कहाँ जा रहा, ऊपर जा रहा है, एक काम के जो भाई उसको हम लोग जला के देखते हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, थोड़ा सा लंबा सा स्टिक चाहिए ताकि वहां तक पहुंच सके। ठीक है, स्टिक कैसे निकला कि वीडियो को
देखिए जलाने से क्या होता है, फोर साउंड होता है कि नहीं, तो वो काफी ऊपर बैलून है, वहां तक पहुंचने के लिए हम क्या करें, मसाला तैयार करेंगे। इस मसाले को जलाते हैं। तो घर पे जाके लेते टाइम क्लास मत कीजिएगा, नहीं तो आपकी मम्मी आएगी किसी दिन स्कूल और कंप्लेन कर देगी, बच्चों को कैसे कर दिया कि घर पे जाके क्लास कर रहे तो घर पे इधर बोल रहे हैं, फोन इधर उधर। एम का सिस्टम होता है, फिर एसआई है ना। मास को